राधे राधे फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ नीम के पत्ते की बहुत ही स्वादिष्ट सी रेसिपी। ये खाने में बहुत टेस्टी होती है और बहुत हेल्दी भी होती है फ्रेंड्स। ये रेसिपी नीम के नाजुक पत्तों से बनती है। इसे उबले हुए आलू में नीम के पत्तों का पाउडर बना के डाला जाता है और कुछ मसाले डालकर इसे भूना जाता है। नाजुक पत्ते होने के कारण ये उतनी कड़वी नहीं लगती और खाने में बहुत अच्छी होती है और ये स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक होती है।